बिजनेस स्टडीज का फर्स्ट चैप्टर नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट, इसका जो नेक्स्ट पार्ट है इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन, इसके हम कैप्सूल टिप्स को अंडरस्टैंडिंग करने जा रहे हैं। आई कैन इवन डू रेट्रो डांस परफॉर्मेंस, आई के आई से इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट्स, कैन के सी से कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, इवन के ई से इंश्योर्स यूनिटी ऑफ एक्शन, डू के डी से डेलिब्रेट फंक्शन, रेट्रो के आर से रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स और डांस के डी से डेलिब्रेट फंक्शन, परफॉर्मेंस के पी से परवेसिव फंक्शन।